एवरीवन, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ सभी हष्ट पुष्ट होंगे, मस्त होंगे, व्यस्त होंगे। आज लेकर के आई हूँ आप लोगों के लिए एक अलग टेस्ट वाली सांभर। अरहर की दाल और तुअर दाल से तो सभी बनाते हैं सांभर, लेकिन यहाँ बनाऊंगी मैं मसूर की दाल के साथ और 2 सब्जियों के साथ सांभर। और बिल्कुल अलग तरीका है, कुकर में तुरंत बनने वाली ये रेसिपी है। और इडली को भी यहाँ कहते हैं ना कि इडली मेकर नहीं है हमारे पास, तो इडली मेकर ना हो फिर भी हम किसी भगोने में, पतीले में घर पे इडली कैसे बना सकते हैं। और बिल्कुल वर्ल्ड जैसी ही शेप में आएगी ये इडली सांभर की ये रेसिपी मैंने पोस्ट की थी और कैसे भी करके हो गई है डिलीट। तो अब इसकी रेसिपी को मैं दोबारा से आप लोगों के सामने फिर से पेश कर रही हूँ। तो यहाँ पे डबल मेहनत हो गई, सारे वीडियोस मेरे पास डिलीट हो गए, लेकिन मेरे घर में बहुत पसंद की जाती है ये इडली सांभर, तो मैं जब तक इसको बनाती रहती हूँ। और आज मैंने फिर से बनाई है, तो एक बार फिर से आपके सामने इसकी रेसिपी को पेश किया। चावल का आटा बनाने के लिए क्या करेंगे कि कोई भी चावल आप ले लेंगे और उस चावल को थोड़ा सा सेक लें या इसको भिगो दें, और भिगोने के बाद एक कपड़े पे डाल के इसको सुखा लें और हवा में इसको सूखने के लिए रख दें। उसके बाद इसको मिक्सी में चला के पीस के और थोड़ी देर हवा लगाने के बाद इसको एक एयर टाइट कंटेनर में भर के रख लें। चलिए बनाते हैं चावल की इडली। और ये रात भर भिगो के रख दिए हैं मैंने चावल। ये 2 किलो चावल है और इसका क्या करेंगे कि इसका डोसा भी बनता है और इसका ढोकला भी बहुत बेस्ट बनता है। तो इनको मैं ये स्ट्रेनर में ड्रेन कर लेती हूँ इसका पूरा वाटर, और इससे ना सूखने के लिए थोड़ा सा टाइम में रख दूँगी या एक कपड़े पे इसको फैला के पंखे की हवा में सुखा लूँगी। तो अब ये सूख चुके हैं और इनको पीसने के लिए अब मैं तैयार हूँ। और इसके बाद ना हम जैसे गीले चावल भी अगर ज़्यादा टाइम ना हो हमारे पास तो पीस सकते हैं, क्योंकि पानी तो हमें वैसे ही ऐड करना होता है। हाँ, रखने के लिए अगर हमें ये बनाना है आटा तो हमें इसको बिल्कुल ड्राई करना ही होगा। और यहाँ ये आटा देखिए इस तरीके से बनेगा। और चावल अब ले लेती हूँ मिक्सी के जार में, और अब इस जार में एक बार में नहीं पिसेगा, थोड़ा सा राउंड किया, फिर इसको एक नाइफ़ की हेल्प से चला लिया, फिर राउंड किया, फिर चला लिया। और अब ये चेक कर लेते हैं। तीसरी बार में ये चेक किया है तो अब आटा महीन हो गया है, क्योंकि इसको फिर छानने के बाद जो भी इसके पार्टिकल्स होंगे वो सब अलग हो जाएंगे। तो यहाँ मेरे 4-5 बैच हो चुके हैं, ये ऑलरेडी है आटा मेरा बनके पूरा। देखिए किस तरीके से ऊपर एकदम आ जाता है ये। अच्छा, जितना महीन होता जाएगा ना उतना ही ये फ्लफी होता जाएगा। तो यहाँ पे यही है इस महीन आटे को पीसने की पहचान। तो 1 2 3 4 5 राउंड में ये हमारा पूरा महीन आटा हमें मिलेगा। फिर डिपेंड करता है हमारे चावल के ऊपर कि हमने चावल कौन सा लिया है, वो भी टाइम लेगा पीसने में। तो यहाँ 1 कटोरी आटा लिया है और पानी के साथ इसको पीस लिया है। और अब ये स्टील के बनचुक में रख दूंगी मैं इसको रेस्ट करने के लिए। थोड़ा पानी मिक्स करके और सूजी मिक्स करके अच्छे से फैट लगा लेंगे और ये रेस्ट करेंगे। इडली का बैटर हम रख देंगे रेस्ट करने के लिए, और इसमें डाल देंगे मीठा सोडा। और मीठा सोडा डालने के बाद फिर जब ये फॉर्मेट हो जाएगा तो फिर हम इसको देंगे हाथों से। और अब कर लेते हैं सांभर की तैयारी। तो सांभर में आप अपनी पसंद की कोई भी सब्जियां ले सकते हैं, लेकिन यहाँ पर मैं लूँगी केवल इसमें से काशी फल, टमाटर और 1 बैगन। बस 2 से 3 सब्जियों के बीच में बनाऊंगी आज मैं सांभर, और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी सांभर बनने वाली है। बिल्कुल साउथ इंडियन टेस्ट आने वाला है। तो उसका राज क्या है वो सीक्रेट आएगा। अब तो सभी सब्जियों को काट के कर लेती हूँ रेडी, और कुकर को चढ़ा दिया है और इसमें ले लिया है देसी घी। भाई घी में बनाऊंगी मैं आज की सांभर। तो इसमें हींग ले ली है और फ्लेम कर दिया है मैंने बंद, क्योंकि थोड़ा गर्म हो गया था कुकर। और ले लिया है मेथी दाना, और अब ले लिया है ये राई दाना। राई दाना के साथ ही ले लूँगी इसमें ज़ीरा। और ये जो झाग उठ रहा है ना वो इसीलिए उठ रहा है कि अच्छा हुआ कि घी डालते ही ना बिल्कुल ज़्यादा गर्म नहीं हो पाया, नहीं तो बिल्कुल टेस्ट हो जाता चेंज। जब कभी ऐसा हुआ करे ना, फ्लेम एकदम से बंद कर दो और मसाले भून लो, और उसके बाद फिर से फ्लेम स्टार्ट कर लो। अब फिर से फ्लेम स्टार्ट करके ले ली है प्याज, और प्याज को भी सौटे कर लूँगी। और अब इसमें ले लूँगी ये सब्जी। बहुत लोग ना सांभर के नाम पे डर ही जाते हैं कि बहुत टाइम लगता है, लेकिन नॉर्मल सब्जी जितने टाइम में ही बनेगी ये हमारी सांभर। और ये ले लिया है मैंने बैगन। बैगन करता है सांभर को गाढ़ा। और ये ले ली है 4 हरी
मिर्ची इसमें, और ये सूखी हुई 2 लाल मिर्ची मसाले में, और दरदरा धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर, इन सभी के साथ अब ले लूँगी 2 चम्मच भर के सांभर मसाला। ये घर का बना हुआ मसाला है जिसकी रेमेडी मैं दे चुकी हूँ, पहले वीडियो डाल चुकी हूँ सभी मसालों का कि घर पे मसाले हम किस तरीके से तैयार कर सकते हैं। और अब ले लूँगी यहाँ पे सेंधा नमक, और सेंधा नमक के साथ ही ले लूँगी अब इसमें ये अदरक, कद्दूकस किया हुआ अदरक। और ये आ गई मलका मसूर, ये मसूर की लाल वाली दाल है आज का सीक्रेट। साउथ इंडियन रेसिपी में ना इसी से बनती है सांभर। हमारे यहाँ बनती है तुअर की दाल से या अरहर की दाल से, चना दाल मिक्स करके। तो बस सिंगल दाल की ही बनाऊंगी, आप चाहे तो चना दाल इसमें मिक्स कर सकते हैं, मैं सिंगल दाल से ही बनाऊंगी। और अब इसको चेक कर लेते हैं कि ये कितना फॉर्मेट हो चुका है। और उसके बाद 1 पाउच लूँगी मैं यहाँ पे इनो का। तो इनो क्यों लूँगी, क्योंकि मैंने इसमें ऐड की है सूजी। अगर आप सूजी मिक्स नहीं करते हैं तो इसमें इनो की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, बस नमक डालिए, बना लीजिए शानदार इडली। क्या होता है कि साउथ इंडियन स्टाइल में जब इडली बनती है तो वहाँ पर उन लोगों के पास एक तरीके की मशीन होती है जो अच्छे से उसको देती है फैट, और यहाँ मैं इसको दूंगी हाथों से फैट। और जब तक सांभर में आएगा प्रेशर, हम चेक कर लेते हैं यहाँ अपना ये बैटर, और इसको अच्छे से अब फेंटूंगी मैं हाथों से। भाई पहले मिक्सी नहीं थी तो इसी तरीके से हाथों से फेंटा जाता था। जब दही बड़ा बनाते थे या दाल का बड़ा बनाते थे, कुछ भी बनाते थे, तो ये इसी तरीके से फेंटा जाता था। और फेंट के ये ना बिल्कुल एकदम हवा इसमें भर जाती थी, और फिर हो जाता था एकदम ये हल्का फुल्का। तो अब इसमें ले लेंगे हम ये नमक और इनो का पूरा पाउच, और इसके ऊपर थोड़ा सा पानी डाल देंगे जिससे इसमें बबल्स रेडी हो जाए। तो अब ये यहाँ पे बबल्स रेडी हो रहे हैं इसके पानी डालते ही, और तुरंत ही अब इसको रखना नहीं है, फटाफट इनको मोल्ड में हमें ले लेना है, या जिसमें भी बना रहे हैं। तो हम बना रहे हैं आज इन कटोरियों में, और इडली मेकर में नहीं बनाएंगे, आज बनाएंगे एक पतीले में। तो यहाँ पे ये बैटर कितना लेना है हमें कटोरी में, ये 1 स्पून है, सर्विंग स्पून है। इस सर्विंग स्पून का हम कर लेते हैं आइडिया, और इसी से हमारी इडली बिल्कुल ऐसी लगेगी कि जैसे इडली मेकर में ही बनी है। तो सभी में ये बैटर भर लूँगी, और इसमें बटर लगाते हैं ना तो बहुत टेस्ट बढ़ जाता है हमारी इडली का। और अब ये देखिए जिसमें चावल हमने पानी निकाला था वही हमने चलनी ले ली है, और ये नीचे है परात या भगोना, कुछ भी ले लो आप अपनी सुविधा से। तो ये परात ले ली है, इसमें पानी नीचे उबल रहा है, और ऊपर ये इस पर राई दाना डाल दिया है ढक के। अब इसको हाई फ्लेम पे पकाएंगे। सबको पता होता है कि इडली जो है टाइम कितना लेती है, 10 से 12 मिनट में इडली हमारी रेडी हो जाती है। तो कुछ हाफ टाइम तो हाई फ्लेम पे रखेंगे, उसके बाद फ्लेम को कर देंगे हम मीडियम, और मीडियम के बाद स्लो। तो ऐसे करके, और बिगिनर है ना तो उनके लिए टाइम होता है, जो बनाते रहते हैं उनको बिल्कुल अच्छे से आइडिया होता है कि देखिए इडली फूल चुकी है, फिर भी हम नाइफ से इसको चेक कर लेते हैं। वाह, क्या इडली हमारी रेडी हुई है। जब बैटर बिल्कुल लग के नहीं आता है ना, समझ ले रेडी है। और अब खोल लेते हैं अपना कुकर, और सांभर हो चुका है रेडी। तो यहाँ इसको क्या करेंगे कि अगर चाहे तो करें, नहीं तो शो होने दें, कोई बात नहीं है। लेकिन बच्चों की वजह से मैं इसको मैश कर दूँगी, और अच्छे से मैश करूँगी। और ये बहुत गर्म है, हम सभी लेडी को तो होता है आइडिया गर्म का, ठंडे का, सबका। लेकिन आप लोग ये रिस्क ना लें कि गरम गरम में जो है बिल्कुल भी ये हाथ जलने का डर रहता है। और अब कर लेती हूँ मैं तड़का रेडी। तो यहाँ पे ये तड़का रेडी हो रहा है मेरा, बहुत मामूली सा सिंपल सा तड़का है, जैसे हींग जीरे का लगाते हैं ना उसी तरीके से। तो इसमें मैंने राई दाना ले लिया है और करी पत्ता ले लिया है, क्योंकि हमने सारा चीज़ वहाँ हमने पहले ही कुकर में ले रखा था। तो 2 ही चीज़ों से लगाऊंगी मैं, है ना, बिल्कुल सिंपल सी। इतनी जल्दी तो दाल भी नहीं बन सकती। और ये तड़का लगाने के बाद खोलेंगे, और अब रह जाएगा इसमें हरा धनिया और अमचूर पाउडर, और आप चाहें तो लेमन जूस इसमें
ठंडा होने के बाद यानी कि सर्व करें उस वक्त डालें, गरम में नहीं। तो यहाँ पे ये 2 स्पून ले लिया है ये अमचूर पाउडर और अब इसको एक बोल में कर लेंगे ट्रांसफ़र। और अब यहाँ फिर से हम देखेंगे कि हमारी इडली रेडी हुई है या नहीं, क्योंकि 2 तरीके से बनाई है। आप चाहे तो सीजनेबल जो भी वेजिटेबल्स आते हैं, मेथी है, पालक है, धनिया है, कुछ भी ले, जैसे ये राई दाना स्प्रिंकल करा है ना उसी तरीके से। तो ये इडली भी मैंने गरम गरम एकदम से निकाल ली है, तो थोड़ी सी साइड से ये चटक सी गई हैं। आप इनको ठंडा करके निकालेंगे तो बहुत इजीली ये इडली निकल के आएगी। और देखिए बिल्कुल आया है ना एक सार। और एक दूसरी इडली बनाई है वो धनिए वाली, तो दोनों ही इडली अपने आप में बहुत शानदार हैं। और मेरे कहने से नहीं, खुद ट्राई करके देखें और माने कि हाँ किस तरीके से कुकर में बनती है हमारी सांभर। और ये जो है धनिए वाली इडली है, बहुत पसंद आती है बच्चों को। जब बच्चे खाने में आनाकानी करते हैं ना, तो कुछ अट्रैक्टिव सा उनके सामने होता है तो बड़े प्यार से खा लेते हैं बिना कोई नुक्ताचीनी के। तो पसंद आई होगी ये इडली सांभर की रेसिपी। और गेस्ट आए, आप इसको ब्रेकफास्ट में बनाएं, लंच में बनाएं, डिनर में बनाएं, यानी कि 3 in 1 रेसिपी है ये। और इसको फ्राइड भी करके खा सकते हैं। तो इसके क्या क्या तरीके हैं, क्या क्या नाम दें इसको, बस आप अपना दिमाग लगाएं। हर कोई अपने अपने तरीके से चीज़ों को इजी कर लेता है। तो मैंने भी यह कोशिश की है आपको एक इजी रेसिपी देने की। और हाँ, ये दिखा देती हूँ मैं कि बिल्कुल ये चीज़ होती है मेन इडली में, कि भाई इडली जब खिल जाती है ना, बिल्कुल एकदम लग रहा है जैसे कमल का फूल खिलता है, उस तरीके से ये अंदर तक एकदम सॉफ्ट इडली हमारी रेडी है। पसंद आएगी ये सांभर इडली की रेसिपी। पसंद आए तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें मेरे चैनल न्यूज़ वाइज को, शेयर करें फ्रेंड्स फैमिली रिलेटिव्स के साथ। पहली बार आ गए तो बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि वीडियोस की नोटिफिकेशन फर्स्ट एंड फर्स्ट आपके सामने हो। हंसते रहें, हंसाते रहें, मस्त रहें, व्यस्त रहें, देखते रहें मेरे साथ न्यूज़ वाइज को। थैंक्स फॉर वॉचिंग।